न्यूज 7 महाप्रभाव स्टिंग ऑपरेशन सिरप स्लो पॉइजन को नहीं एक्शन पश्चिम ओडिशा रे बेआईन कफ सिरप कारोबार मामला रे प्रसारण पर तत्पर होईछि प्रशासन पदक्षेप नेबा पई ड्रग्स कंट्रोल बोर्ड को निर्देश दे जायथिबा कहिसंती स्वास्थ्य सचिव निकुंज बिहारी धल विशेषकर ओडिशा छत्तीसगढ़ सीमार चलता कारोबार ने पदक्षेप नेबा को निर्देश दे जायछि विभिन्न स्थान में चढ़ाऊ चेकिंग सहित मॉनिटरिंग करने राज्य स्वास्थ्य विभाग पक्षर निर्देश दे जायछि न्यूज 7 स्टिंग ऑपरेशन सिरप स्लो पॉइजन प्रसारण पर एक्शन मोड को आसीला पुलिस गतकाली मास्टरमाइंड सान ओरफ गोविंद नेगी गिरफ होता बेले तार दुई सहयोगी को गिरफ कर बलांगीर एसपी सूचना देते गिरफ मान हेले फारूक खान और अजित नंद से गोटे इनोवा गाड़ी 4टी मोबाइल नगद 55,200 टंका जबत कर पश्चिम ओडिशार आउ किए सब सामिल अच्छा तार खोलताड़ कर पुलिस एम कोर्ट चाल पर गोविंद को रिमांड नहीं पारे पुलिस एवं सुधा विभिन्न स्थान 15 जन को गिरफ्त कर पश्चिम ओडिशा यार बहुत प्रबल ट्रेड होची से ट्रेड काबू करने आम बहुत स्टेप्स नौचु सेफ्टी की पाखापाखि आम 28,000 बॉटल वर्तमान सुधा आम सीज कर सक्सेसफुल होचु किंतु एथिरे खाली लोकल लेवल लोक धरिक लाभ नहीं तार ऊपर जो थी तार पचर जो थी फाइनान्सर्स मोटिवेटर इंस्टिगेटर और मास्टरमाइंड समस्त को आम पचर लगुचु ड्रग्स कंट्रोलर को जे जो आमर वेस्टर्न ओडिशा जोड़ा बेसिकली छत्तीसगढ़ बॉर्डर से आमर इनफॉरमेशन थिला ये जो कोडेन कफ सिरप एमती सब आसूची तेणु तापर कार्यानुष्ठान ग्रहण करने तेणु आमर भिजिल यही प्रकार रही विल कंटिन्यू टू डू द एनफोर्समेंट।